पुराण कल्पना कीजिए उस समय की जब कुछ भी अस्तित्व में नहीं था। न आकाश था, न पृथ्वी, न दिन था, न रात, सूर्य था, न चंद्रमा, न तारे, न नक्षत्र, न समय था, न दिशा, न जल, न वायु। सब और केवल घोर अंधकार फैला हुआ था। उस असीम शून्य में केवल एक ही शक्ति विद्यमान थी। वह शक्ति थी महादेव शिव। महादेव उस समय थे निराकार, अदृश्य, अविनाशी। फिर अचानक उस शून्य में प्रकट हुआ एक अनंत प्रकाश स्तंभ, जिसका न कोई आरंभ था न कोई अंत। यही था ज्योतिर्लिंग। उस ज्योतिर्लिंग से सबसे पहले प्रकट हुए भगवान विष्णु। वे अनंत शेषनाग पर शयन करने लगे। उन्हें मिला पालन का दायित्व। फिर उसी प्रकाश से प्रकट हुए ब्रह्मा जी। उन्हें मिला सृष्टि रचना का दायित्व। लेकिन तभी जन्मा अहंकार। ब्रह्मा बोले, मैं सृष्टि का रचयिता हूं, इसलिए सबसे बड़ा मैं हूं। विष्णु बोले, नहीं ब्रह्मा, पालन के बिना रचना अधूरी है। सबसे बड़ा तो मैं हूं। यही विवाद उन दोनों को ले आया ज्योतिर्लिंग के सामने। तब दोनों ने निश्चय किया ऊपर की ओर शिखर खोज। विष्णु जाएंगे नीचे की ओर आधार खोजने। हजारों वर्षों तक विष्णु खोजते रहे। हजारों वर्षों तक ब्रह्मा उड़ते रहे, परंतु न किसी को अंत मिला न आरंभ। दोनों थक कर लौटे। और तभी उस प्रकाश स्तंभ से प्रकट हुए स्वयं महादेव शिव। जटाओं में गंगा, माथे पर चंद्रमा, हाथ में त्रिशूल, गले में नाग। महादेव का अद्भुत रूप देखकर ब्रह्मा और विष्णु नतमस्तक हो गए। तब शिव बोले, हे ब्रह्मा, हे विष्णु, अहंकार मत करो। मैं ही आदि कारण, मैं ही अनंत, मैं ही रचना, पालन और संहार। मेरी शक्ति से ब्रह्मा सृष्टि रचते हैं। मेरी शक्ति से विष्णु उसका पालन करते हैं। और जब समय पूरा हो जाता है तो संहार में स्वयं करता हूं। इसके बाद महादेव ने अपनी शक्ति से रचे पंचतत्व, आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी। इन पंचतत्वों से जल, त्रिगुण, सत्य, पवित्रता, रज, कर्म और सृजन, तम, अज्ञान और विनाश। इन्हीं त्रिगुणों से बना समय और दिशा, दिन और रात, सूर्य और चंद्रमा, तारे और नक्षत्र। इसके बाद ब्रह्मा ने अपनी शक्ति से उत्पन्न किए देवता और असुर, यक्ष और गंधर्व, किन्नर और अप्सराएं, पशु और पक्षी, वनस्पतियां और वृक्ष, नदियां और पर्वत, और अंत में उत्पन्न हुआ मनुष्य। इस प्रकार जो शून्य था वह बन गया सृष्टि। जो अंधकार था वह बदल गया ज्योति। और यह सब संभव हुआ केवल एक की शक्ति से, वह है महादेव शिव। सृष्टि का आरंभ भी शिव, सृष्टि का अंत भी शिव ही। शिव ही अनादि है, शिव ही अनंत है,